हेलो दोस्तों, सभी को मेरा नमस्कार। आज की है वीडियो में हम बात करेंगे कि ईपीएफओ का स्किल टेस्ट के बारे में। स्किल टेस्ट मतलब टाइपिंग टेस्ट। आप सभी जानते हैं कि इसका रिटन रिजल्ट आ चुका है और इसकी टाइपिंग कब होनी है। टाइपिंग टेस्ट या बोल रहे हम स्किल टेस्ट, वह होना है हमारा 19 नवंबर को। तो हमारे पास सिर्फ दिन कितने बचे हैं? सिर्फ दिन बचे हैं हमारे पास 8 से 9। एक आध दिन अगर जर्नी में निकाल दें तो और भी कम है। किसी को का सेंटर अगर एग्जाम सेंटर दूर पर है तो उसको थोड़ी बहुत जर्नी भी करनी पड़ेगी। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपनी इन 8 से 9 दिनों में हम अपनी टाइपिंग की स्पीड को कैसे इंप्रूव करें, कैसे हम अपनी एक्यूरेसी बनाएं और कैसे प्रैक्टिस करें कि हमें जो है कॉन्फिडेंस आ सके। तो ये सभी जानकारी देखने के लिए आप इस जुड़े रहिए इस वीडियो में लास्ट तक, ताकि आप सभी को थोड़ा आइडिया लग सके टाइपिंग के बारे में। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं रिक्वायर्ड स्पीड एट होम इन प्रैक्टिस। देखिए, आप सभी को पता है कि टाइपिंग स्पीड कितनी मांगी है। इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड उनको रिक्वायर्ड है 35 वर्ड्स पर मिनट की, और हिंदी में रिक्वायर्ड है 30 वर्ड्स पर मिनट की। लेकिन हमें प्रैक्टिस में एटलीस्ट इंग्लिश के लिए हमें जो प्रैक्टिस करनी है उसमें 40 वर्ड्स पर मिनट और इससे अब, या तो इससे अब या मिनिमम 40 वर्ड मिनट्स की पे हमें पहुंचना है। सेम हिंदी के लिए कम से कम 35 वर्ड्स पर मिनट और अब। तो हमें प्रैक्टिस अपने इस टारगेट को मद्देनजर रख के करनी है, ना कि एग्जाम वाले टारगेट को मद्देनजर रखते हुए। अगर हम 40 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड को घर पर आराम से निकाल सकते हैं तो एग्जाम हॉल में जाने के बाद काफी चीजें चेंज हो जाती है, जैसे कि एग्जाम का एमपीएस या एटमोसफियर चेंज हो जाता है। आप सभी को जानते हैं, थोड़ा बहुत प्रेशर तो सभी पे पड़ता है। तो उस प्रेशर और उस इक्विपमेंट इक्विपमेंट का फर्क पड़ता है। सबसे ज्यादा इक्विपमेंट, कैसा हमें कीबोर्ड मिलेगा, कैसा हमें कंप्यूटर मिलेगा। तो इन सभी को ओवरकम करने के लिए हमें थोड़ी बहुत क्या है, स्पीड को अपनी ज्यादा रख के प्रैक्टिस को ध्यान में रखना पड़ेगा। तो हमारी ये स्पीड घर पर होनी चाहिए। इसके बाद अगले आगे हम बात करते हैं टाइपिंग स्पीड इंप्रूव कैसे हो। देखिए, टाइपिंग स्पीड का इंप्रूव का एक ही बेस्ट तरीका है, वो प्रैक्टिस। और प्रैक्टिस भी कितना? मिनिमम 4 to 5 आवर्स डेली। और ये कंटिन्यू आप 4 to 5 आवर्स कंटिन्यू नहीं देने हैं। इसको हमें क्या करना है, इसको हमें टाइम स्लॉट में बांट लेना है। टाइम स्लॉट में कैसे? कि जैसे हमें 20 से 25 मिनट एक बार की, फिर गैप दिया, फिर 20 से 25 मिनट अगेन की, और फिर गैप दिया। इस प्रकार से हम टाइम स्लॉट में इसको बांट सकते हैं। ठीक है। और इसके साथ में हमें क्या करना है, कम से कम डेली मिनिमम 6 to 8 मॉक टेस्ट देने हैं। मॉक टेस्ट कब देने हैं? मॉक टेस्ट डेली। टाइमिंग क्या होना चाहिए, उसके टाइमिंग के बारे में बात करते हैं। देखिए, टाइमिंग होना चाहिए उसका हमारा एग्जाम को ध्यान में रखते हुए। देखिए, एग्जाम का टाइमिंग अभी किसी को क्लियर नहीं है। एग्जाम का टाइमिंग 10 बजे से भी हो सकता है, 12 बजे से भी हो सकता है, 2 बजे से भी हो सकता है, और 4 बजे से भी हो सकता है। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए हमें जो है मॉक टेस्ट, कम से कम एक मॉक टेस्ट 10 बजे, एक मॉक टेस्ट 12 बजे, एक 2 बजे दिन में, और एक 4 बजे। इन सभी टाइमिंग पे हमें मॉक टेस्ट देने हैं, ताकि हमारी जो है फिंगर्स को हैबिट पड़ी रहे। हमारा जो बॉडी या बॉडी की मेमोरी जो डेवलप होती है, वो हमारी एक डेवलप हो सके इस टाइम पर एग्जाम को देने की, और हम एग्जाम में जाने पर कोई भी लिथार्जी में ना आए। ठीक है। कॉन्फिडेंस नेक्स्ट बात करते हैं, कॉन्फिडेंस कैसे इंप्रूव करें। देखिए, कॉन्फिडेंस इंप्रूव होता है हमारा जब हम अपने जो टारगेट है, टारगेट को अगर हमने टारगेट के आसपास है या टारगेट को अचीव कर लिया है, तो अचीव करने के बाद जब हम और ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। कॉन्फिडेंस को बनाने के लिए हमें कम से कम अपनी स्पीड को अबो 30 तो रखना है, और अबो 30 रखने के बाद हमें ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। एग्जाम हॉल में हमें प्रैक्टिस करने का एक और बेस्ट तरीका है,
वो बेस्ट वे क्या है? देखिए, हमें टाइपिंग कैसे करनी है? टाइपिंग करनी है हमें विद टाइपिंग साउंड। देखिए, विद टाइपिंग साउंड का मतलब एग्जाम हॉल में हम जाते हैं तो वहां पर हमें घर में हम जब प्रैक्टिस करते हैं तो हमें क्या है, बिल्कुल साइलेंटली एटमोसफेयर रहता है, या हम किसी सेंटर पे जाते हैं तो वहां पर भी दो चार बच्चे टाइपिंग करते रहते हैं, जबकि एग्जाम हॉल में क्या होगा? एग्जाम हॉल में मिनिमम आप मान के चलिए 50 से 100 बच्चे आपके पास बैठे होंगे, और जब जैसे ही टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होगा तो उनकी जो नॉइज होगी वो डिस्टर्ब कर सकती है। इस पॉइंट से ओवरकम होने के लिए हमें टाइपिंग इस साउंड के साथ में प्रैक्टिस करनी है। और ये टाइपिंग साउंड कहाँ से मिलेगा आपको? ये आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं इसकी एक साउंड रिकॉर्डिंग की फाइल डाल दूंगा। आप उस फाइल को डाउनलोड करके और उसको ईयरफोन लगा करके उसी के साथ में प्रैक्टिस करें, ताकि आपका कॉन्फिडेंस डेवलप हो सके बिल्कुल एग्जाम के हॉल की तरह ही, सेम उसी एनवायरनमेंट के हिसाब से आपको कॉन्फिडेंस आए कि हाँ आप जो है सही प्रैक्टिस, सही तैयारी में हैं। बात करते एक और मेथड है। देखिए, आपने और मैंने काफियों को सुना है कहते हुए कि जब हम प्रैक्टिस करें तो बैक स्पेस को यूज ना करें, लेकिन मेरा जो एडवाइस है वो इससे डिफरेंट है। डिफरेंट क्यों है? डिफरेंट इसलिए है कि जब भी आप प्रैक्टिस करें आप बैक स्पेस के साथ में प्रैक्टिस करें। इट डजेंट मैटर कि आप बैक स्पेस को यूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। मैटर करता है कि आपकी स्पीड क्या है और आपकी एक्यूरेसी क्या है। देखिए, इसको क्यों यूज करना है? क्योंकि जब हम एग्जाम देंगे तो एग्जाम में भी हमसे ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम बिल्कुल भी एक या दो भी एरर ना करें, तो एग्जाम इस पे टाइम पे भी एरर होगी। उस टाइम पे हमें क्या है, बैक स्पेस को यूज करने के हैबिचुअल होना चाहिए, हैबिट होना चाहिए। तो मेरा सलाह तो यही है, मेरी सजेशन यही है आप लोगों को कि आप जब भी प्रैक्टिस में करें तो बैक स्पेस को यूज करें और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें, ताकि आप उसके हैबिचुअल हो जाएं। और जैसे जैसे आप अच्छी प्रैक्टिस करेंगे तो बैक स्पेस का यूज कम करना पड़ेगा, लेकिन जितना भी करना पड़ेगा आप क्या है, स्पीड से बैक स्पेस को यूज करना अपने हैबिट में डाल सकते हो, और वो क्या है, एग्जाम टाइम पे ज्यादा टाइम को कंज्यूम नहीं करेगा बैक स्पेस। ठीक है, इसके आगे बात करते हैं हम एक्यूरेसी। देखिए, सब कहते हैं कि बैक स्पेस को यूज करिए और अपने एक्यूरेसी बढ़ाइए, एक्यूरेसी बढ़ाइए। मेरा कहना है कि आप फोकस किस पे कीजिए? फोकस आप स्पीड पे कीजिए, ना कि एक्यूरेसी पे। क्योंकि अगर आपकी स्पीड 45 वर्ड पर मिनट है और आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके बाद में करोगे तो आराम से आपकी गुड एक्यूरेसी के साथ में आपकी 44, गुड एक्यूरेसी के साथ में आपकी 40 से अब आएगी स्पीड। तो मेरा मानना है कि आप सबसे पहले अपनी स्पीड को बढ़ाएं, उसके बाद में एक्यूरेसी का ध्यान करें। अगर स्टार्टिंग में आपकी स्पीड बढ़ाने पर एक्यूरेसी कम हो रही है तो उसकी टेंशन ना लें, आप प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड मोर प्रैक्टिस। आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते रहेंगे एक्यूरेसी अपने आप बढ़ती रहेगी। जबकि अगर हम एक्यूरेसी पे ध्यान दें और तो और बाद में स्पीड पे दें तो वो थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर हो जाता है। इसलिए आप स्पीड पे कंटिन्यूअसली फोकस रखिए, स्पीड बढ़ाइए आप अपने अबव 40, और आप खुद ही फील करेंगे कि एक्यूरेसी इसके साथ में ही बढ़ जाती है। क्लियर है? चलिए, आज ये एक छोटा सा वीडियो बनाया था आप सभी को गाइड करने के लिए। अगर इस बारे में कोई भी और आपको डाउट है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं वहां पर आप लोगों को आंसर दे दूंगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। ओके, धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।